दोस्तों कुछ दिन पहले मेरे पास ये फिलामेंट आया था BIQU कंपनी की तरफ से और मुझे ये बोला गया था कि आप अपने चैनल पर इसको रिव्यू कीजिए और इसको टेस्ट कीजिए कि ये जो फिलामेंट है वो कैसा है। तो मैं लगभग इसको 1 महीना से इस्तेमाल कर रहा हूँ और मेरा जो काफ़ी सारे चीज़ें जो है इसके ज़रिए मैं प्रिंट करा हूँ, यानी कि 3D प्रिंटर के ज़रिए। तो पहले इसके बारे में थोड़ा सा खासियत बता देता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके ज़रिए मैंने क्या क्या और बनाया हूँ और इसका क्वालिटी कैसा है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो कि ये जो फिलामेंट है, इस फिलामेंट का टेम्परेचर यानी कि आप 205 डिग्री से लेकर 225 डिग्री सेल्सियस तक इसको आप प्रिंट कर सकते हो। उसके बाद इसका बेड टेम्परेचर 30 डिग्री से लेकर 60 डिग्री तक इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और इस फिलामेंट का जो प्रिंटिंग स्पीड है वो 40 से 80 मिली सेकेंड। उसके बाद फैन का जो स्पीड है 100% और इसका जो वेट था वो 1 किलो का था। तो ये हो गया हमारा थोड़ा सा जानकारी इस PLA मैट नेवी ब्लू फिलामेंट के बारे में। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके ज़रिए मैंने जो कुछ चीज़ें बनाया हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो। ये एक मोबाइल होल्डर है जो कि आप इसके ऊपर मोबाइल रख के आप सभी जो है मूवीज़ वगैरह आप देख सकते हो। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे रखा हूँ और आप इस तरीके से इसको देख सकते हो। और भी बहुत सारी चीज़ मैंने यहाँ पे बनाया हूँ और आप देख सकते हो। एक यहाँ पे मैं फ्लावर्स बनाया हूँ जो कि गुलाब है, रोज़ मैंने बनाया हूँ। उसके साथ ही साथ एक 3D यानी कि 2D चीज़ को हमने 3D में बनाया हूँ, देख सकते हो, डायनासोर। तो इसका थोड़ा सा मैं नज़दीकी से लुक दिखा देता हूँ कि ये कैसा है। और मैंने क्या बनाया हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो, एक ट्वीज़र भी मैंने बनाया हूँ, देख सकते हो ट्वीज़र। तो चलिए मैं इसका 3D यानी कि जो बी रोल जो फुटेज होता है वो आपको दिखा देता हूँ। और भी बहुत खासियत ये है इस फिलामेंट का कि ये टूटता नहीं। देखिए मैं इसका बैंड करता हूँ, बैंड करने से भी ये टूटता नहीं है। और ये मतलब बहुत बार बैंड करने से ये टूटता है। और दोस्तों मैं अगर आपको खासियत बताऊँ इस मैट फिलामेंट की, तो ये बहुत ही नरम सा है, मतलब नरम जैसे वो हार्ड ज़्यादा नहीं है। और जब आप इसके ज़रिए प्रिंट करोगे तो आपका प्रिंटिंग का क्वालिटी कुछ इस प्रकार से होंगे। आप यहाँ पे देख ही सकते हो इसका जो क्वालिटी है, इस प्रकार से कुछ आपको दिखाई देंगे इसका क्वालिटी। आप देखिए इस प्रकार से क्वालिटी आपको देखने को मिलेंगे। और ट्वीज़र की क्वालिटी आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छी लग रहा है मेरे को। तो मैं उठा के दिखाता हूँ, ये हमारा ट्वीज़र। तो दोस्तों अगर आपको इस फिलामेंट को परचेस करना है तो आप BIQU की तरफ से जो भी ऑफिशियल साइट वहाँ पे जाके आप इसको परचेस कर सकते हो। मैं तो इस्तेमाल कर रहा हूँ और आगे आने वाले दिनों भी इस जो फिलामेंट है, इस फिलामेंट के ज़रिए मेरे जो ज़रूरत की जो चीज़ होंगे उसको हम प्रिंट करूँगा और आप लोगों को भी दिखाऊँगा। तो अगर आप इसी प्रकार के और भी वीडियोस देखना चाहते हो 3D प्रिंटिंग के ऊपर, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और अगर आपके मन में कुछ भी चीज़ के लेकर सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो, मैं आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हुई से ऑल द बेस्ट।